When I saw your pic with her, then I realized मैं गलत थी या मुझको गलत दिखाया गया था। क्योंकि अगर तुम उसके साथ खुश नहीं थे तो तुम नाखुश भी नहीं थे। इन दैट पिक जिसमें तुम उसके साथ बहुत खुश नजर आ रहे थे, वही बड़ी सी स्माइल लिए अपने चेहरे पर जो मेरे होने से ही तुम्हारे फेस पे आती है। ऐसे दावे थे तुम्हारे। मुझे उस तस्वीर में कहीं भी तुम मजबूर नहीं दिखाई दिए। अपनी जिंदगी में मस्त अपनी मर्जी से खुशी वाले खुश नजर आए तुम। वैसे तो इन सब में गया तुम्हारा तो कुछ नहीं, बस सांसें, और उन्हीं चलती सांसों के साथ एक ही पल में जिंदगी मेरी रुक गई थी। मैंने देखा है लोगों को जो हजारों गम सीने में लिए हुए भी मिलते हैं मुस्कुराते चेहरे के साथ, लेकिन तुमने तो सबको मात दे दी। खुश होने के बावजूद भी सारे जहां के गम तुम्हें ही थे, ऐसे बनते थे मेरे सामने। मैं भी तुम्हारे उस दुख में हिस्सेदारी लिए शामिल होने चली थी। चलो पूरा ना सही तुम्हारा आधा गम बांटने चली थी, पर यहाँ मैं गलत थी, या शायद मुझे गलत दिखाया गया था। मैंने कभी जाना ही नहीं कि तुम में दो इंसान रहते हैं। मैं उस इंसान के साथ चली थी जो कभी था ही नहीं। शायद वो तस्वीर कभी दिखती ना मुझे तो ये सच तो मैं कभी जान ही नहीं पाती कि सच का दिया लेकर सिर्फ मैं ही चल रही हूँ। तुमने तो मुझे अपने झूठ की रोशनी से ही अंधा कर रखा था। खैर, अब जब तुम्हारे झूठ की रोशनी का पर्दा उठा ही है तो उसके अंजाम भी मेरे ही सर है उम्र भर। और तुमने मुझे ये एहसास भी दिलाया कि ये जो होती है ना नामुकम्मल मोहब्बत, उनका ठिकाना फोन के किसी कोने में या डायरी के किसी पन्ने तक ही होता है, क्योंकि असल जिंदगी में उनके लिए कोई जगह नहीं होती। ऐसी मोहब्बत का वजूद सिर्फ फोन के एक फोल्डर तक ही होता है, या फिर पासवर्ड बनकर रह जाती है, या जरूरत का नाम। बस अब दुआ रहेगी कि ना कभी तुम्हारा सामना हो और ना ही कभी उस तस्वीर का दोबारा, क्योंकि आज पल की मेरी नम है, लेकिन उस दिन शायद तुम नजर ही ना मिला पाओ मुझसे भी और खुद से भी। और जाते जाते बस यही कहना चाहूंगी, शुक्रिया।